वालेकुम भावलपुर के वासी क्या हाल है तबे से ठीक है मेरी गाल तो कोई एतबार नहीं आता ना हुन इतना देखो तुसा 9 फुट पानी चढ़े वे ठीक है जमीन को 9 फुट पानी उते थिया खड़े वे इया बाईपास है कराची मोर को बल्लो वाले चौक जरा बाकिरपुर तक ते इयो अगर बाईपास क्रॉस थींदे वाल शहर को खतरा है ना सही तुसा मेरी गाल नहीं मने दे मैं आदा भाई था पानी 9 फुट चढ़े तुसा आदे बकाया ना संभल मनो यार मैं कूल नहीं मतलब मैं लाइव तो सारा कुछ लिखे ना ठीक है ये देखो जो स्केल देखो 9 फुट पानी आगे बाकी 13 फुट आसी बांध दे बराबर थी वैसी पानी क्या ना थी वैसी बोला इडे किस्मत की दुआ कर सकते हैं बाकी